ये देखिए दोस्तों, अभी हम एक्सकेवेटर मशीन उठाने जा रहे हैं। ये है ऑपरेटर है। वेलकम दोस्तों। ये मशीन अभी हम लोग सोईगांव से उठाने जा रहे हैं। ज़्यादा दूर नहीं है दोस्तों, यहाँ से सिर्फ 5 किलोमीटर होगा हम लोग जहाँ तक जाएगा। ये देखिए अभी मशीन उठा रहा है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके जाइए दोस्तों। ये हम लोग का मजदूरी गरीब ऑपरेटर और ड्राइवर के लिए। उठाए उठाए ओके। ये सोईगांव टाउन है, यहाँ में बहुत जाम होता है दोस्तों। और यहाँ में फ्लाईओवर भी बनने जा रहा है। जब तक फ्लाईओवर नहीं बनेगा तब तक यहाँ में जाम ही होते रहेगा दोस्तों। बाहर में सीधा करो जगह में। लोडिंग हो गया दोस्तों, अभी हम लोग जा रहे हैं। कौन सा कंपनी का है मालूम नहीं है। वो क्या बोलता है, एक नंबर है, अनुदान का कंपनी का है, अनुदान का कंपनी का है।